जय जगन्नाथ। बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचाप प्रभाव में आपण मैंने समस्ते जमी देखापी पाऊे आम ओडिशा रे बन्या परिस्थिति संगीन है। गत 8-15 दिन है आपण मानक कही चली आग को बड़ बन्या अच्छी बड़ बन्या अच्छी बड़ बन्या अच्छी उत्तर ओडिशा हो कि उपकूल ओडिशा हो कि दक्षिण ओडिशा हो कि आभ्यंतरीण ओडिशा हो। बर्तमान सेम से खबर पाई सारे ऑलरेडी ओडिशा सरकार कन्फर्म कर सारे पाणीपाग विज्ञान केन्द्र कन्फर्म कर सारे कौटी वृद्ध भासी गले तो कौटी यूट्यूबर भासी गले कौटी पाखापाखि 20-25 पंचायत बर्तमान जलबंदी परिस्थिति अच्छी तो कौटी किछि अंचल बाह्य जगत विच्छिन्न है। आग को आहरी भयंकर परिस्थिति हम कहीं ना बर्तमान तो वर्षा किछि हैनी आग को आहरी 8 दिन भाया लगाण वर्षा प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिकी रहिबो। कहीं ना पछक पछ दुईटी लघुचाप एवं लघुचाप जो सृष्टि होती अधिक घनीभूत हम अधिक घनीभूत है आहरी प्रबल वर्षा कराइब लगाण वर्षा प्रबल वर्षा ढो ढो कंटिन्यूअसली वर्षा ढाळिकी रहिबो। तापर आसंता 4 दिन पर आउ एक लघुचाप क्षेत्र मध्य दक्षिण उपकूल ओडिशा बंगोपसागर सृष्टि हेबो। एई जो लघुचापटी सृष्टि होईची ए लघुचाप उत्तर बंगोपसागर उपकूल सृष्टि होईची संलग्न आपणकर गांगे पश्चिम उपत्यकार जदि रेगुलर व्यूअर होइतिबे आपण मानकु थरली बुझेई देइथिली कोठी सृष्टि हेबो को जिल्ला मानकर केते तांडव करिवो कहिथिली आपणकु बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा बड़ बन्या आसीबो आसी सारिलाणी। बर्तमान किछि भी हैनी आहरी पानी पशिबो कहीं ना लगाण वर्षा प्रबल वर्षा ढालिबो केवल ओडिशा रे ढालिबो जलबंदी परिस्थिति हेबो से तो बन्या सृष्टि हेबो। ताठारु अधिक चिंतार विषय कि छत्तीसगढ़ और झारखंड रे मध्य लगाण वर्षा प्रबल वर्षा एबे भी ढालुची आगु को आहरी मध्य बढ़िबो कहीं ना ए लघुचापटी धीरे धीरे सेठिकी जीवो झारखंड छत्तीसगढ़ देकी मध्य प्रदेश राजस्थान देकी ता निष्क्रिय हेबो। ठीक अछि तो सेठी जो छेचिबो असुविधा ओडिशा रे कोन हेबो से वर्षा जल जेहेतु आमे तळ मुंडरे बसिचंती सब तळको गड़िबो ता माने ओडिशार विभिन्न प्रमुख नदी गुड़ी को पशिबो जेमितिक आपणकर बैतरणी बुढ़ाबलंग ब्राह्मणी जलका सुवर्णरेखा यह सब नदी को पशिबो ऑलरेडी पशिलानी मध्य जोथिपई कि वर्तमान 4 दिन है बैतरणी नदी विपद संकेत उपर प्रभावित होउछि आंदपुर ठारे कुआखियाठारे विपद संकेत उपर प्रभावित होउछि सुवर्णरेखारे बार बार बेंग मुतिले बन्या आसे जानती एबे भी आउथरे बन्या आसीगलानी भोगराई बाल्यापाड़ मुख्य रास्ता बर्तमान विच्छिन्न ता सहित बर्तमान विभिन्न पाखापाखि 20-25 पंचायत बर्तमान जलबंदी परिस्थिति में बर्तमान बालेश्वर में आग को आहरी संख्या मध्य बढ़िबो। ता सहित आपणकर भद्रक रे सेमिति धामनगर हो किंबा आपणकर भंडारी पोखरी हो बासुदेवपुर हो चांदवाली हो ए सब एरिया मानकर तिहिड़ी ए सब एरिया मानकर मध्य आग को बन्या परिस्थिति संगीन हेबो। सेमिति आपणकर केन्द्रापड़ा रे मध्य आली हो किंबा राजनगर हो पटामुंडी हो ए सब एरिया मानकर बन्या परिस्थिति सृष्टि हेबो। सेपटे आपणकर मयूरभंज राजगोविंदपुर रे सेमिति परिस्थिति सृष्टि हे पारे। एपटे आपणकर कटक बांकी रे मध्य बन्या पानी पसी पारे कारण हीराकुद डैम्र 8टी गेट खोल जाइए बर्तमान आउ 4टी गेट खोली दी जाइए कहीं ना उपर मुंडे प्रबल वर्षा पड़ुची जार वर्षा पानी आम ओडिशा मध्य कांटर करुच्ची जमी कहली हीराकुद जलभंडार ताहा गच्छित होगी रोचे जितेबाला हीराकुद जलभंडार जलस्तर बढ़ुची जल को बर्तमान निष्कासन कर 12टी गेट देकी बर्तमान जल निष्कासन कर आग को आहरी गेट गुड़िक खोल जापे जहाँ किसी अनुमान कर 20-22 कि ताठारू अधिक गेट खोल यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही जार फलस्वरूप पाखापाखि आपणकर हीराकुद डैम्र 12-13टी जो जिला रही हीराकुद डैम अविभाग से सब जिला मानक बन्या आसवा सहित यही जो प्रमुख नदी उपकूल जो जिला गुड़िक अच्छी आपणकर बैतरणी बुढ़ाबलंग ब्राह्मणी आपणकर एपटे जलका हो सुवर्णरेखा हो ए सब नदीर अववाहिक जो जिला गुड़िक अच्छी भद्रक बालेश्वर जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर मयूरभंज ए सब जिला मानक बड़ बन्यार आशंका अच्छी। सेपटे आपणकर कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा में सेमती अवस्था हे कहि जाणिकी रखु असुविधा बर्तमान कौन सृष्टि है। कांस मांस नदी जो बन्या आसिलानी सेठी सोरर जड़े वृद्ध मध्य भासी जाइछंती भासीबार सूचना बर्तमान आसुची जड़े यूट्यूबर कोरापुट भासी जाइछंती तांको सहित आउ किछि एमिति सूचना मध्य आसुची कोठी आपणकर बालेश्वर भोगराई जो मुख्य रास्ता ताहा विच्छिन्न होईची तो कोठी जलबंदी परिस्थिति सृष्टि हेलानी तो कोठी आपणकर अंडरपास मानकरे पानी जमीबा मध्य आरंभ करानी तो विभिन्न एरिया मानकरे आगकू एमिति अप्रीतिकर सिचुएसन आसी पारे जोथि पई कि ओडिशा सरकार संपूर्ण मात्रा तत्पर अछंती। ओडिशा सरकार सबु जिल्लार जिल्लापाल मानकू तुरंत पदक्षेप नापी परामर्श देइछंती जदि कौन एरिया भी गाँ मध्य पानी पशिला ताहले तुरंत इभाकुएट करके जनसाधारण मानकू सुरक्षित स्थान को आने बात्या आश्रयस्थल गुड़ी को आने परामर्श दि जाइए। वीडियो तहसीलदार म्युनिसिपालिटी ऑफिसर मानकू भी अलर्ट रखा जाइए तुरंत पदक्षेप नापी ता सहित ग्राउंड जीरो को जाकि स्थिति समीक्षा करने उच्च पदस्थ ऑफिसर मानकू परामर्श दि जाइए। ता माने वीडियो हूँ तहसीलदार हूँ कि उच्च पदस्थ अधिकारी हूँ जोठी भी असुविधा रोचे निजे जाकि ग्राउंड जीरो स्थिति समीक्षा करेंगे आवश्यक
पदक्षेप गुड़िक ने जमीक गत किसी दिन तले गोटे भल सूचना आपने शुणा पाई देखापी पाई जाजपुर में जो आपणकर नदी बंध धसी सेठी बीडीओ तहसीलदार एसपी जिलापाल निजे रहीकि सेठी बाली बस्ता पकईकी लुहा बीम पकईकी जलर प्रखर स्रोत को दिग परिवर्तन करते जो सेठी बड़ विपद को एड़े दिगला से उच्च पदस्थ अधिकारी तुरंत स्थितिर समीक्षा करी तुरंत पदक्षेप नापी परामर्श दि जाए सहित बात्या आश्रयस्थल गुड़िक आपंकर रंधा खाद्य पैकेट खाद्य माने आपंकर सुखिला खाद्य पीवा पानी व्यवस्था बिजुली आलोकर व्यवस्था ये सब करने परामर्श दि जाए आवश्यक पड़े जनसाधारण मानक बहु दिन धरिकी रखापी पड़ पारे रंधा खाद्य 2 ओली रांधिकी दिजार व्यवस्था करने परामर्श दि जाए सहित जाणिकी रखु कौ जिला मानक आग को बड़ बन्यार आशंका रही कौ जिला मानक प्रबल वर्षा लगाण वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिक रही पारे आपंकर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर ए सब जिला मानक कटक मध्य ए सब जिला मानक बड़ बन्यार आशंका रही वर्षा किंतु प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा कौटी पड़ो या अधिक वर्षा कौटी पड़ो केन्दुझर मयूरभंज सुंदरगढ़ ता सहित कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगढ़ 2 दिन पर सेठी प्रबल वर्षा पड़ो कारण 29 तारिख में सेठी बड़ लघुचाप सृष्टि हो ता सहित आपंकर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा नुआपड़ा बौद्ध बलांगीर सोनपुर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा तो आपण कहली अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल कोरापुट ए सब जिला मानक लगाण वर्षा प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिक रहिबो पुरी नयागढ़ खोर्धारे भल वर्षा पड़ो सारा ओडिशा भल वर्षा पाइब गत 8 दिन तले आपण मानक कहितली पूरा ब्रीफली आपण मानक बुझेइतली वर्तमान जेहेतु स्थिति टिके खराब होची शीघ्र शीघ्र आपण मानक कहि दोची किंतु पूर्व वीडियो मानकरे ब्रीफली जणैतली कि कोठी लघुचाप सृष्टि हेबो को जिला मानक इंपैक्ट सबठारु अधिक रहिबो कौ रिभर बेसिन रे सबठारु अधिक वर्षा जल पड़ो कौ रिभर रे सबठारु अधिक फ्लड सिचुएसन फॉर्मेशन हबो कहि सारितली वर्तमान ताहा आपण माने देखिबा पई पाइलेनी आगकू केवल हीराकुद नुहे रेंगालीर गेट मध्य खोल सेपटे आपंकर हदगढ़ गेट खोल जो अनुगुल ढेंकानाल हो कि आपंकर एपटे केन्दुझर मयूरभंज हो जाजपुर हो विभिन्न एरिया मानक बन्या पानी पशिबार संभावना अधिक मात्रा रही आपण मैंने निहाती अलर्ट रुहतु निहाती सतर्क सचेतन रुहतु जीरो काजुआलिटीज को आपण मैंने गुरुतर सहित नियंतु कारण पूर्व सरकार नवीन सरकार हूँ कि वर्तमान सरकार मोहन सरकार हूँ समस्ते जीरो काजुआलिटीज को गुरुतर सहित नहीं सबुठु अधिक फोकस दि जाउछि जीरो काजुआलिटीज तार माने हैला जनकर जमिति मूल्यवान जीवन हानि न हो से पई आपण माने निहाती सतर्क सचेतन रुहतु कारण बन्या आरंभ एमती सूचना आसिलाणी कौटी वृद्ध भाषिलाणी तो कौटी यूट्यूबर भाषिलाणी एमती सूचना आसुची तो आगु को एमती सिचुएशन फॉर्मेशन न हो से पई आपण माने निश्चित सतर्क सचेतन रुहतु सरकार द्वारा जहाँ भी सचेतनता अवलंबन करबा पई कुहा जाउछि से सब गाइडलाइन के मध्य अक्षर अक्षर आपण माने मानतु आपण माने व्यस्त होइकी कोनोसी जगह रे जदि पानी सो पड़िथिबो ताहाले से जगह को अतिक्रम करिक जांतु नहीं मूल्यवान जीवन को विपद में पकातु नहीं पानी स्रोत पाखे छिड़ा होकर फोटो उठातु नहीं किंबा आपण मैंने एमती कौन भी कार्य करूँ नहीं जो कि विपद में पड़ पारती से आपण मैंने निहाती सतर्क सचेतन रही आपण मान जिला मानक आपण एरिया मानक बर्तमान केते प्रबल वर्षा पड़ुछि जहाँ भी किसी निहाती कमेंट माध्यम लिखुँ वीडियो भल लगे बहु मात्रा समस्त पाखक शेयर करूँ बड़ वर्षा 2-2 लघुचाप बड़ बन्या समस्त को निश्चित सचेतन करने सहित छोटिया लाइक वीडियो देवाई भूलें जय जगन्नाथ वंदे मातरम।